बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। वेदर रिपोर्ट कुछ इस तरह है कि आज 29 जुलाई सुबह के 7 बजे हैं और इस वक्त नागपुर के काफ़ी एरियाज़ के साथ साथ इंदौर भोपाल के एरियाज़ में, कानपुर के कुछ एरियाज़ के साथ साथ उत्तर भारत के काफ़ी एरियाज़ में अच्छी बारिशों का सिलसिला जारी है। जबकि अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के ज़्यादातर एरियाज़ में फ़िलवक्त मौसम खुश्क है। जबकि सियालकोट लाहौर के कुछ एरियाज़ में इस वक्त गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला जारी है। जबकि अगर गुज़िश्ता 24 घंटों की बात करें तो गुज़िश्ता 24 घंटों में पाकिस्तान के कुछ एरियाज़ में अच्छी बारिशें हुई, जहाँ बलूचिस्तान के कुछ एरियाज़ में कहीं कहीं, लाहौर, सियालकोट, इस्लामाबाद के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें, के कुछ एरियाज़ में भी अच्छी बारिशें हुई। जबकि अगर भारत की बात करें तो गुज़िश्ता 24 घंटों में भारत के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशों का सिलसिला जारी रहा, जो कि गुजरात, राजस्थान, न्यू दिल्ली, कर्नल, मनाली, चंडीगढ़ के एरियाज़ में, नागपुर और हैदराबाद के एरियाज़ में, मुंबई, नासिक, कोल्हापुर, सोलापुर और मशरक़ी भारत के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें हुई। जबकि आने वाले हफ्ते की बात करें यानी कि इस वीक की, तो इस वीक भारत के मज़ीद एरियाज़ में मूसलाधार बारिशें होंगी, जो कि मशरक़ी भारत के साथ साथ नागपुर के एरियाज़ में, सेंट्रल भारत और मुंबई, नासिक, कोल्हापुर, सोलापुर के साथ साथ गुजरात, राजस्थान और मनाली, कर्नल, चंडीगढ़ के, आगरा के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें होंगी। अगर आज शाम या आज रात की बात करें तो गुजरात, राजस्थान के साथ साथ नागपुर के एरियाज़ में और मशरक़ी भारत, सेंट्रल भारत के काफ़ी एरियाज़ में, इलाहाबाद और उत्तर भारत के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। जबकि अगर बात करें 30 तारीख की या फिर 31 तारीख की, तो 30 और 31 तारीख एक और लो प्रेशर जो कि गुजरात, राजस्थान में दाखिल होगा, जिसकी वजह से गुजरात, राजस्थान के मशरक़ी एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे, जो कि जोधपुर, उदयपुर के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें होंगी। उसके साथ साथ उत्तर भारत के काफ़ी एरियाज़ में मूसलाधार बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा। उसके साथ साथ अगर बात करें 1 अगस्त की या 2 अगस्त की, तो 1 और 2 अगस्त यही लो प्रेशर जो कि मुल्तान, कानपुर के कुछ एरियाज़ में दाखिल होगा, जिसकी वजह से अपना मुल्तान, कानपुर, जंग सदर के काफ़ी एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। उसके साथ साथ अगर बात करें 2 अगस्त की या फिर 3 अगस्त की, तो 2 और 3 अगस्त अपना भारत के कुछ एरियाज़ में बारिशों में थोड़ी बहुत कमी देखने को मिल सकती है। उसके साथ साथ मशरक़ी भारत और साउथ भारत के कुछ एरियाज़ में बारिशों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। जबकि अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के कुछ एरियाज़ में मानसून हवाएं एक्टिव हैं, जबकि ज़्यादातर एरियाज़ में खुश्क हवाएं मौजूद हैं, जिसकी वजह से सूबे सिंध के ज़्यादातर एरियाज़ में मौसम खुश्क हो रहा है और ज़्यादातर एरियाज़ में कहीं भी कोई बारिश की तवक्को नहीं है। जबकि केपी के कुछ एरियाज़ के साथ साथ पंजाब के काफ़ी एरियाज़ में और बलूचिस्तान के कई मकामात पर कहीं कहीं बारिशों का सिलसिला जारी है। जबकि अगर आज शाम या आज रात की बात करें तो बलूचिस्तान, अपना सूबे सिंध के अपना पंजाब के काफ़ी एरियाज़ में, यानी कि अपना गुजरावाला, फैसलाबाद, सरगोदा के काफ़ी एरियाज़, लाहौर के, जेहलम के काफ़ी एरियाज़ में अच्छी बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। जबकि अगर बात करें अपना 30 तारीख की या फिर 31 तारीख की, तो 30 और 31 तारीख अपना पंजाब के काफ़ी एरियाज़ में बारिशों में मज़ीद इजाफा देखने को मिल सकता है, जो कि सियालकोट, लाहौर, जंग सदर, खुशाब, इस्लामाबाद, चारबाग के काफ़ी एरियाज़ में और उसके साथ साथ केपी काफ़ी एरियाज़ में भी तेज़ बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। उसके साथ साथ 31 तारीख से खानपुर और मुल्तान के काफ़ी एरियाज़ में बारिशों में मज़ीद इजाफा देखने को मिलेगा, जो कि जंग सदर, मुल्तान, कानपुर के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें होंगी। और उसके साथ साथ अगर 1 अगस्त या 2 अगस्त की बात करें तो 1 और 2 अगस्त लाहौर, सियालकोट, जंग सदर, मुल्तान, खुशाब, कानपुर के काफ़ी एरियाज़ में, इस्लामाबाद और केपी के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। उसके साथ साथ अगर 3 अगस्त की या फिर 4 अगस्त की बात करें, इनकी 3 और 4 अगस्त की बात करें, तो पंजाब में थोड़ी बहुत बारिशों में कमी तवक्को है, मगर सियालकोट और इस्लामाबाद के कुछ एरियाज़ में अच्छी बारिश हो सकती है। उसके साथ साथ अगर बात करें सूबे सिंध और बलूचिस्तान की, तो सूबे सिंध और बलूचिस्तान के ज़्यादातर एरियाज़ में मौसम खुश्क रहेगा। जबकि उत्तर सिंध के कुछ एरियाज़ में, सक्खर, जैकोबाबाद के कुछ एरियाज़ में 30 और 31 तारीख कुछ एरियाज़ में बारिश हो सकती है, जैकोबाबाद, सक्खर के कुछ एरियाज़। और उसके साथ साथ अगर बलूचिस्तान की बात करें तो खुशदार के कुछ एरियाज़ में, जो कि आज, कल और परसों कदुका मकामात पर कहीं कहीं हल्की बारिश होने के इम्कानात रहेंगे। जबकि सूबे सिंध के कुछ थर के एरियाज़ में भी 30 और 31 तारीख हल्की बारिश होने के इम्कानात रहेंगे। और इंशाअल्लाह ताला न्यू अपडेट के साथ बाद में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।